stupid. What? Hold up. Happy New Year, guys! Happy New Year. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year. Okay, bye bye 2020 and hello 2021. Please be nice this time. क्या हो बूट इस शॉप में इतनी क्यूट सी डिकोर की चीज़ें हैं, बहुत प्यारी चीज़ें हैं गाइस। मैं दोबारा वहीं पे ही आई हूँ। क्या है, प्ले हाउस, बट अभी मैं हूँ कराची प्ले हाउस। अभी मैं हूँ नीचे की साइड पे, तो यहाँ पे सारी डिकोर की चीज़ें हैं। Yummy, Poo Poo? Is it yummy? It's yummy. What are you eating, Vildan? Vildan, what are you eating? Vildan, what are you eating? Rice. इसकी भी पिक्चर है। साथ में कुछ जी भाई सॉन्ग कब है बाजी बारबी की इतनी फैन हूँ नहीं, बट हम फिर भी ट्राई करेंगे, बड़ी मेहनत से। तो भागा जा रहा है पोटैटो रीच से भागा जा रहा है। आई थिंक मेरे लिए बहुत है। बिरयानी खाए और रायता ना डाले, ऐसे कैसे हो सकता है? ये मस्त है। आपको साइड में रायता पसंद है कि ऊपर? साइड में। मुझे ऊपर पसंद है। जितना ज़्यादा रायता हो ना तब बड़ा मज़ा आता है। हर बाइट में रायता चाहिए। मुझे लगता है बिरयानी का टेस्ट किल हो जाता है रायता नहीं, से। बहुत हर किसी का अपना वो होता है। मुझे पसंद है, आपको कम पसंद है। अपनी प्लेट नीचे करें। मेरी फुल सॉर्टेड प्लेट है, देखें। और यहाँ जलजला आया हुआ है, सैलाब आया हुआ है, रायते का सैलाब। Vildan, cucumber. Do you like cucumber? Eat. बहुत भूख लगी थी। बहुत मजा आ रहा है खाने में। वेलकम बैक टू माई चैनल। कैसे हैं आप सब? होप यू गाइज आर डूइंग ग्रेट। वेलकम बैक टू एन अदर क्लिप। और तो वी आर ऑफ टू ग्रोसरी शॉपिंग, कुछ बिट्स एंड पीसेस लेने हैं एंड आई एम हियर जॉइंट विद मामा। हाय, हेलो। हम लोग को मतलब बेसिकली लेने हैं कुछ नेसेसिटीज़ जो कि शैम्पू वगैरह होती हैं एंड ब्ला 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 ऑल दैट स्टफ। मुझे कुछ बिट्स एंड पीसेस लेने हैं जो मेरी ज़रूरत की चीज़ें हैं। आई नीड टू गेट दोज। लेट्स सी अगर मुझे मिलता है। नहीं, मेन चीज़ जो मेरी मॉइस्चराइज़र है, मेरा मॉइस्चराइज़र ख़त्म हो चुका है एंड आई रियली नीड टू बाय ए न्यू वन। सो वी आर ऑलमोस्ट देयर एंड या मैं फ़ोन से व्लॉग कर रही हूँ। थोड़ी क्वालिटी में फ़र्क होगा बिकॉज कैमरा की क्वालिटी इज़ मच बेटर दैन फ़ोन ऑब्वियसली। ऑलमोस्ट देयर। सो हम लोग, मैं अंदर आपको अपडेट करती हूँ। ऑलराइट। सो फार हमारे कार्ट में भी सिर्फ यही है। अच्छा, तो अभी तक हमारे कार्ट में सिर्फ यही चीज़ें हैं। यहाँ पे हम फर्स्ट टाइम आए तो हमें चीज़ें ढूंढने में बहुत डिफ़िकल्टी हो रही है। हमें शैम्पूज़ ढूंढना है, अभी तक उसका आयल हमें मिला नहीं है, तो अभी तक हम वो ढूंढ रहे हैं। Let's see. We found them finally. Finally हमें शैम्पूज का आयल मिल गया। टू दोज हु आस्क मैं कौन से शैम्पू यूज़ करती हूँ, सो ट्रेसेमी मैं यूज़ करती हूँ।
एंड बहुत सारे इनकी कलर्स हैं जो भी आपको पसंद आ जाए। क्वांटिटी इसकी कितनी है बता? बेसिकली हम लोग ये वाला यूज़ करते हैं। मतलब डबल तकरीबन है ना। एनिमल्स भी लेंगी आप? क्यूट हैं, ले लें। और भी एनिमल्स हैं। इनकी प्राइस बता दो। मिल्दान के पास इतने एनिमल्स हो चुके हैं कि बहुत ज़्यादा एनिमल्स हो चुके हैं। अभी मैंने दूसरे एनिमल्स भी उसके लिए लिए हैं। खुश तो वो बहुत हो जाएगा। एमोज बोलता रहता है। खुश तो वो बहुत हो जाएगा। इसी की खुशी के लिए हम ये एमोज ले रहे हैं। एनिमल्स को बोलता है एमोज, और मेरा मांस नीचे आ गया। उसके अलावा कुछ और उसको पसंद ही नहीं आता। एनिमल से निकलता ही नहीं है वो। बड़ा होकर पता नहीं, या तो वेट बनेगा अपनी अम्मी की तरह या वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर। लेट्स सी, हम तो एक्टर बनाएंगे उसे। मैंने वो डायरी ली जिसकी मुझे ऐसे कुछ ज़रूरत नहीं है, बट मुझे बड़ी क्यूट सी लगी। ये रहा हमारा कार्ड, एंड देन आई गॉट दिस लेदर जैकेट। व्हाट डिड जानू ब्रिंग फॉर यू? व्हाट इज दिस? व्हाट इज दिस, Poopo? वाओ। Do you like animals? Do you like animals? Show me. Look, what is this? What is that? Show me. Show me. Wow. Where are you, animals? Do you like animals? Show me. Show the camera. Wow. Show camera. Wow. Give a kiss to Janu. Say thank you. जिन प्यार करो जानू को प्यार करो। वाओ। Say I love you. You love animals? You love animals? Come on. Say thank you to Janu. Thank you. Say thank you. Animal is that? Show me giraffe. No, this is not giraffe. This is not giraffe. This is a horse. नहीं. No, Mama, it is a giraffe. Giraffe. Which animal is this? Tell everyone which animal is this. मुझे भी नहीं पता. No, this is Leopard. not cheetah. Leopard. Is this a No, dog? this is a yellow panther. ये कौन सा एनिमल है? शो में मिलता। ये खुद वाले बताएगा। animals हैं। इससे सब पता है, ये खुद बताएगा। Mine. No, mine. Mine. Please. Please. Give me Amos. ओके, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्टार्ट करने लगे हैं स्किन केयर प्रोडक्ट से, एंड दीज आर द 2 प्रोडक्ट्स दैट आई गॉट। ये है स्किन केयर अल्मोर का ग्लिसरीन क्रीम, एंड मैंने सुना है कि ग्लिसरीन स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है फॉर योर एक्ने एंड एक्ने स्कार्स। आई डोंट नो, आई एम गोइंग टू यूज इट एंड देन मैं आपको उसके बारे में बताऊंगी। द सेकंड मॉइस्चराइजर दैट आई गॉट इस बायो 7 डे। ये आपके 7 डे ब्यूटी प्लान है बेसिकली। यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ है। स्किन केयर की बात चल रही थी, स्किन केयर मैंने फिर देन ये लिप वेजलिन। आई रियली लाइक मेनी थिंग्स, सो दिस इज रियली क्यूट। मूविंग ऑन, हमने जो मेकअप प्रोडक्ट्स लिए हैं, फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, ये चीज़ मैं कब से ट्राई आउट करना चाह रही थी बट मैंने नहीं किया। जैसे मेरी इस पर नज़र पड़ी, आई हैड टू गेट दिस। दिस इज़ डर्माकोल मेकअप कवर इन दी शेड 218। उनके सामने और एक्चुअली मैं इसको ट्राई करूँगी एंड देन आई एम गोना लेट यू गाइस नो कि ये मतलब जैसा हमें एड्स में दिखाते हैं कि ये वैसी चीज़ है कि नहीं। मैंने ST लंदन का ये लूज़ पाउडर लिया। दिस इज़ the loose powder and I am in the shade beige. Yes. Then मैंने contour stick ली। मैं हमेशा contour powder यूज़ करती हूँ बट दिस टाइम अम्मी के पुरसरात इसरार पे, आई थिंक मैंने सही उर्दू बोली है, मैंने ये contour stick लिया बोर्जुआ का, एंड दिस इज़ हाउ इट लुक्स लाइक। अगेन इट्स कम्प्लीटली सील्ड। इसके पीछे ब्रश है एंड देन आगे आपकी वो contour stick है। दिस इज़ इन द शेड चॉकलेट 600। अगेन मुझे लगता है कि थोड़ा सा सैंडी ना कर दे बट अम्मी के ऊपर ये बिल्कुल परफेक्ट जा रहा था, सो आई होप मेरे पे भी परफेक्ट ही जाए। देन लास्ट बट नॉट द लीस्ट आई गॉट ए ब्राउ पैलेट। तो मैंने रिवाज UK का ये लिया है ब्राउ ब्राउ किट, हैव अ प्राइमर एंड देन 3 शेड्स। सो या देन आई गॉट ए रियली क्यूट थिंग जिसकी मुझे नीड नहीं थी बट it's so cute that I had to get this one as well. This is what I got. ये cute सी notebook है with a pen. इसकी मुझे कोई नीड नहीं थी but it's cute. It's cute, so
हमने ले लिया, हमने कहा ले लेते हैं. And last but not the least, I got this leather jacket, which is really cute. Leather jacket. Hello you guys, I'm right up here. मैं कभी ये नहीं करती हूँ, but I wanted to show you guys this lovely PR package जो मुझे KDSP की तरफ से आया है. KDSP is basically a organization, non-profit organization. Here you guys go, and ये basically डाउन सिंड्रोम बच्चों के लिए और उनकी फैमिलीज़ के लिए एक सपोर्ट है जो वो हमसे एक्सपेक्ट करते हैं, हम उनके सपोर्टर्स बने, उनके डोनर्स बने. सो बेसिकली ये 3 पिक्चर्स मुझे मिली गई हैं, एंड these crafters, they have crafted this lovely package for me, and I couldn't stop myself to vlog it. So they have sent all these lovely stuff, and मैं आप लोग को the main reason मैं ये vlog कर रही हूँ, मैं आप लोग को बताना चाहती हूँ, if any of you guys is interested to give donations या ज़कात, तो मैं इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहती हूँ. तो आप इनको अपनी डोनेशन दे सकते हैं, अपना ज़कात दे सकते हैं. 3 वेज से आप इनको डोनेट कर सकते हैं. एक है कैश और कैश चेक, क्रॉस चेक, डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र, और ये रहे इनके बैंक डिटेल्स. ऑनलाइन ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं. ये ऑलरेडी आप मेरे इंस्टाग्राम पे देख चुके होंगे, बट वी वांटेड टू व्लॉग इट फॉर यू गाइस, ताकि आप लोग इनको सपोर्ट करें. प्लीज़ स्क्रीनशॉट ले लें इफ़ यू गाइस आर इंटरेस्टेड. कोई ज़बरदस्ती नहीं होती किसी को डोनेट करने के लिए. अगर आप कर सकते हैं, अगर अल्लाह ने आपको इस काबिल समझा है, तो थोड़ा बहुत डोनेट कर लें, ज़कात निकालें, तो बहुत फ़ायदा होता है इस चीज़ के लिए. अगेन कोई ज़बरदस्ती नहीं है, ओनली इफ़ यू गाइस कैन, ओनली इफ़ यू गाइस वांट. तो आप प्लीज़ थोड़ा सा किसी को हेल्प कर सकते हैं. सो या दिस इज़ इट. मुझे ये आप लोग को दिखाना था. एंड वंस अगेन थैंक यू सो मच इम्तियाज़ अहमद, सदफ शाहिद एंड नोहा रहमान फॉर सेंडिंग मी दिस PR पैकेज, एक्चुअली फॉर क्राफ्टिंग दिस लवली PR बास्केट फॉर मी. उन्होंने हमें बैच भी भेजा है, आई सपोर्ट डाउन सिंड्रोम अवेयरनेस. सो या गाइज डू इट. नीचे मैंने इनका इंस्टाग्राम लिंक भी दे दिया है. इन लोग ने मुझे बिल्कुल नहीं बोला ये करने को, उन्होंने सिर्फ मुझे PR पैकेज भेजा है. मुझे दिल से करना है ये व्लॉग, एंड आई रियली वांटेड टू डू इट. सो या थैंक यू सो मच KDSP फॉर सेंडिंग मी दिस लवली PR पैकेज. Then show me what is this? Reddit. Show me Reddit. Wow. Show me camel. Wow. Do you like it? Do you like it? Yeah. Wow. Oh, Cammy. Wow. Oh, hi, baby. Wow. Oh, Waddy. So the bed is ready. Not yet. Done. Yay! यही मेरा बहुत बुरा था. So guys, where are we? मेरे कमरे में. I'm in Hyderabad. Yay! Super excited. No, I'm not. Yeah, they ना सफाई करना start हो गई. So, why I'm here? You guys are going to find that out soon. मेरे Instagram story के through. So yeah, I hope you guys enjoyed this vlog, and if you did, please do not forget to what, Hifa? Do not subscribe and do not like a single video, and do not. Guys, if you like this video, guys, please do subscribe to my channel. Subscribe to my channel, like this video if you liked it, and also do follow me on my Instagram, that is Just Little Cosmo, and I'm gonna see you guys soon, inshallah, in my next vlog. Now, until then, take care of yourself, stay healthy, stay positive, stay safe, and सब कुछ रहना मत, सब्सक्राइब मत करना. Allah Hafiz. अल्लाह हाफिज. Bye bye. बाय बाय. Okay.